जब कस्टमर से ज़्यादा पैसे मांग लो तो वो सोचता है मैं खुद ही कर लूंगा, लेकिन उसे ये नहीं पता होता यूट्यूब देख के इंजीनियर नहीं बनते, बस प्रॉब्लम का डबल डोज मिलता है। आज मैं गया था आईटी पार्क, वहाँ पहुंचते सर ने मुझसे बोला इसमें रैम इंस्टॉल कर दो। मैंने उन्हें इंस्टॉलेशन के चार्जेस बताए तो सर ने बोला मैं खुद ही कर लूंगा। मैंने उन्हें रैम दे दी और सर लैपटॉप खोल के रैम इंस्टॉल करने लगे, लेकिन सर ने रैम उल्टी फिट कर दी जिसकी वजह से मदरबोर्ड का रैम स्लॉट शॉर्ट हो गया। फिर सर ने बोला यार अब तुम ही इसमें कुछ करो। मैंने सर को बोला सर अब इसे ले जाना पड़ेगा तो ही काम बनेगा। तो सर ने बोला ठीक है भाई ठीक करके दे दो, साथ में एक डेस्कटॉप पे डिस्प्ले नहीं आ रहा है वो भी देख लो। मैंने डेस्कटॉप ऑन किया तो पावर तो ऑन हो गया लेकिन नो डिस्प्ले। फिर मैंने मल्टीमीटर से पावर सप्लाई की वोल्टेज चेक की तो 4 पिन से 12 वोल्ट नहीं आ रहा था, जिसकी वजह से प्रोसेसर पे पावर नहीं जा रही थी। सर को बोला पावर सप्लाई चेंज करनी पड़ेगी। इस बार सर ने चू तक नहीं कहा, कहने लगे तुम्हें जो ठीक लगे वो करो, बस सिस्टम ऑन करो। मैंने पावर सप्लाई चेंज की, फिर सीपीयू को ऑन किया, फाइनली डिस्प्ले आ गया। फिर मैंने बिल बनाया, पेमेंट ली और निकल गया।